एक जंगल में डिनो डायनासोर रहता था। डिनो बहुत बड़ा था, पर उसकी नाक और ज्यादा बड़ी थी। एक दिन डिनो को मिर्च जैसी गंध आई। डिनो बोला, अरे, ये गंध मेरी नाक के लिए खतरनाक है। आ छींक। डिनो की छींक से पत्ते उड़ गए, चिड़िया घूम गई, बंदर पेड़ से लटक गया। बंदर बोला, डिनो भाई, छींक कम पावर पे। डिनो बोला, सॉरी यार, मेरी नाक टर्बो है। तब डिनो ने मास्क पहना और छींक की अचू सॉफ्ट वर्जन। सब हंसने लगे। डिनो भी शर्मा गया। नैतिक, अपनी समस्या को फनी बना लो तो सब आसान हो जाता है।